शीत ऋतु आरंभ थंडा काशरे अधिकांश पीड़ित होगा ये गोटे साधारण कथा। ऋतु परिवर्तन बेले या स्वाभाविक बोली कहुए किंतु बर्तमान थंडा काश दीर्घ दिन धरी लोक कलबल करुपरिक 100 दिन अर्थात 3 मासरू अधिक दिन धरी यार लक्षण देखा ब्रिटेन में सर्वाधिक बेगरे ए संक्रमण व्यापा ये चिंता बढ़ाई 250 गुण बेगरे व्यापुची भयंकर बीजाणु संक्रमण काशरू आरंभ होता लक्षण पर सांघातिक रूप नेउछि। यह फुसफुस रे एक प्रकार बीजाणु संक्रमण बोली यूके हेल्थ सिक्यूरिटी एजेंसी पक्षर कहुई। फर्ट्यूसिस बा हुफिंग कफ भाव जना ए रोग रे जुलाई रु नवेम्बर मासरे 726 संक्रमण चिन्हट होछि। अधिक आलोचना करिबा माइक्रोबायोलॉजिस्ट प्रोफेसर त्रिभुवन महापात्र जोड़ी होछन आम सहित फोन लाइन रे। प्रोफेसर महापात्र आपन स्वागत कलिंग टीवी को। ये ब्रिटेन रो स्थिति को आपन केमती देखंती? ये गोटे साधारण कथा कुआ जाय पारे कि किंतु जेतेबेले 3 मासरू अधिक समय धरी एभली कथा घटुची काश कफ घटुची ये केते सांघातिक कथा जहाँ ब्रिटेन रे घटिची? आज्ञा ये कौन होची ना एई टाइम रे वायरल इन्फेक्शन बहुत हुए आउ वायरल इन्फेक्शन छड़ा अपन जो हुपिंग कफ कहले हुपिंग कफ भी होतबो काहाकू काहाकू पिला माने स्पेशली जो माने वैक्सीनेटेड नहंती तांको हुपिंग कफ हेई पारे किंतु आज काली हमरो ट्रिपल वैक्सीन जो दिया होची पेंटा वैक्सीन तादर हुपिंग कफ पे अछि तो ता कथा छाडंतु ए जो वायरल इन्फेक्शन होची एबे तार केते गुडी कारण हेई पारे। पोस्ट वायरल इन्फेक्शन रे आपनकर जदी ता संगे के स्मोक करथिबे बा कहार पोस्ट नाजल ड्रिपिंग होतो माने सेटा होच कोन तो सोइबा टाइम रे नाकरू सेटा जाईकिरी श्वास नळी की पळाय बुझिले कि जो नाकर ता हेई पारे से ताले प्रोलोंग करिवो। तृतीय रहला जदी एसिड रिफ्लक्स होथबो कार ता पे भी डैमेज हेकिरी फारिंग्स रे हेई पारे। अच्छा बट या छड़ा दीटा तीनटा अधिक कारण मु कहिबी। गोटे हला जे हमर इम्यूनिटी रे बोथ लॉन्ग इम्यूनिटी बट जनरल इम्यूनिटी एगुड़िक भी देखा जाए। स्पेशली टिके वयस्क लोकंर इम्यूनिटी कमी जाए तेणु तांको एगुड़ाक प्रोलोंग हबो काहेकि ना भाइरस टा जेतेबेले इन्फेक्शन टा करे से टिश्यू डैमेज कर दिए। तो आरंभ जदि एमती किछि लक्षण रहुची जदि कमुनी सेठी उपचार किभଳି करा जाय पारे किभଳି उपशम हेबा दरकार एवं प्रिकॉशन सेमती किछि निया जाय पारे? प्रिकॉशन गोटे भल प्रिकॉशन होची मास्क पिंधिबा। अच्छा आउ ता छडा मु आउ दुटी फैक्टर कहबी। गोटे हला पोल्यूशन क्लाइमेटिक चेंज आउ एटमॉस्फेरिक पोल्यूशन ये पोल्यूशन टा बड़ा कष्टदायक। ये ए जो कफ एंड कोल्ड को प्रोलोंग करिया पे पोल्यूशन गोटे मेजर जिंस। तो तृतीय जिंस की हला जो पोस्ट कोविड परे कोविड इन्फेक्शन परे केते अंश केते लोकंकर लंग्स टी किछि ना किछि क्षतिग्रस्त हेछि। एवं सबुठ बड़ कथा होछि खूब द्रुत बेगर एठी संक्रमण बढ़ुछि जा परिसंख्यान कहउछि 726 टी एमती संक्रमण चिन्हित होछि 250 बेगर एठी संक्रमण व्यापुछि जहा कि टिके चिंता बढ़ा होछि ब्रिटेन रे। हां सेटा देखंतु गोटे हला माइक्रोप्लाज्मा जो इन्फेक्शन करे सेटा द्रुत गति रे पास करे। आउ गोटे हला रेस्पिरेटरी सिंसिशियल वायरस। ओके ए डीटा इन्फेक्शन ये जो माइक्रोप्लाज्मल इन्फेक्शन सेटा एटिपिकल इन्फेक्शन जाको कहती निमोनिया आगे जोटा को हमें आजिकली वॉकिंग निमोनिया कहूचे। बिल्कुल तो ये प्रकार स्थिति निश्चित भाव में चिंताजनक हो पारे विपज्जनक हो पारे एवं आगो को ए स्थिति उपरे ब्रिटेन स्वास्थ्य विभाग बा स्वास्थ्य मंत्रालय किभरी नजर रखुची ताही देखिबार कथा। धन्यवाद जोड़ी होते माइक्रोबायोलॉजिस्ट प्रोफेसर त्रिभुवन महापात्र संदर्भ में सविशेष आम सहित आलोचना करुଥିଲେ।